अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद ताहिर डेरा घासी खान से माशाल्लाह आज आपको कजला दिखा रहे हैं। प्योर कजला मोहम्मदपुरी है माशाल्लाह। ये देखें खूबसूरत चीज़ है। अभी 5 माह का है तकरीबन, दांतों में अभी खीरा है। ये देखें अच्छी चीज़ प्योर मोहम्मदपुरी है माशाल्लाह। ये देखें लाजवाब चीज़ है। ये देखें प्योर कजला है। मुंह सीधा कर यार, मुंह सीधा कर, उधर कर। ये देखें माशाल्लाह अच्छी चीज़ है। कर खोल दे। ये देखें प्योर कजला है। जिस भाई को चाहिए हमसे रब्ता कर सकता है। मेरे यूट्यूब चैनल ताहिर गोट फार्म को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0347 12 62 435। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।